गेल्या काही दिवसांपूर्वी त्रिपुरा येथे एका विशिष्ट संघटनेने मोर्चा काढून सदर मोर्चामध्ये त्रिपुरा येथील मस्जिदवर हल्ला करून मुस्लिम बांधवांच्या घरावर सुद्धा हल्ला केला व मुस्लिम बांधवांसोबत मारहाण केल्याची निंदनीय घटना घडली होती याचे तीव्र निषेध करण्याच्या उद्देशाने तसेच या घटनेला जबाबदार असणाऱ्या समाज कंटकांवर कारवाई करण्याकरिता धारणी मुस्लिम समाजातील विविध संघटनेद्वारे धारणी उपविभागीय अधिकारी यांच्या मार्फत देशाचे राष्ट्रपती यांना निवेदन देण्यात आले याप्रसंगी समाजाच्या शिष्टमंडळात धारणी दारू लूम संचालक मौलाना सलीम नदवी फईम सेठ जब्बार मौलाना शेख मुक्त्या शेख सलमान नदीम नदवी तौसिक मेमन, आदी उपस्थित राहून निवेदन सादर करण्यात आले तसेच निवेदन देताना त्रिपुरा घटनेची निंदा करत सदर घटना ही अत्यंत निंदनीय असून भारत देशाच्या इतिहासामध्ये अशी घटना अद्याप घडलेली नसून भारत देश हा सर्व धर्म सहिष्णुता व एकात्मतेचा प्रतीक देणारा देश आहे या देशाची एकता कायम राहावी याकरिता अशी घटना पुन्हा घडता कामा नये व या घटनेशी संबंधित आरोपींवर त्वरित योग्य ती कठोर कारवाई करण्यात यावी अशी विनंती सुद्धा करण्यात आली उपविभागीय अधिकारी वैभव वा वाघमारे यांनी सदर घटनेची निंदा करीत वरील स्तरावर पाठ पाठपुरावा कर आश्वासन दिले निवेदन देते वे मुस्लिम समाज सर्व संघटना व ते कार्यकर्ते तसे समाज बधव मोटा संख्य में उपस्थित होते ये धारणी से जितने भी यहाँ यानी समाज कार्यकर्ता है और अध्यक्ष है जितने भी जमातों के उसमें जमात इस्लामी हिंद है तबलीगी जमात है और बरेलवी हजरात है अहिल हजरत अहल हदीस भाई लोग भी है और तमाम जो है ज़िम्मेदार धारने के हम लोग यहाँ साहब के पास निवेदन लेकर आए कि मुल्क के अंदर जो जुल्म झ्यादतें हो रही है हमारा मुल्क बहुत प्यारा मुल्क है अलामा इकबाल ने इस मुल्क के लिए कहे सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा जिन्हें जिस मुल्क की तारीफ़ पूरे दुनिया के लोग करते हम पूरे दुनिया के अंदर घूमते तो हम अपने देश की बहुत तारीफ़ करते लेकिन अब हम किस मुँह से बताएं त्रिपुरे के अंदर जो हमारे मुस्लिम भाइयों के ऊपर जुल्म झैत्या हुई वो ऐसा है कि इंसान की रूह कांप जाती उसके वो जुल्म जैत्य के सामने शैतान भी परेशान है जंगल के दरिंदे भी परेशान हैं शेर चीते भी परेशान हैं कि ये इंसान वो काम कर रहे हैं जो शेर चीतों का काम था जो जानवरों का काम था जो दरिंदों का काम था आपने तस्वीरों के अंदर देखे होंगे नौजवान लड़कों को आ, काट काट के फेंका जा रहा उनकी गर्दनें काट ली जा रही आप याद रखो हर मुल्क की हिफाजत करना हमारी अपनी जिम्मेदारी है और ये मुल्क के लिए हमारे आबा अजदाद ने लाखों की तादाद में उलमा कराम ने हमारे हिंदू भाइयों ने इसको आज़ाद करने के लिए कुर्बानियाँ दी अगर ये मुल्क ज़ाय होता रहा और इसी तरीके से ये बड़े बड़े लोग इनके बड़े बड़े अध्यक्षता के अंदर वहाँ के जो है मिनिस्टरों के सरपरस्ती के अंदर अगर ऐसे काम हो तो बताओ हम किस मुल्क में जाके रहेंगे और हम किसके पास जाकर कहेंगे हमारा तो खालिक मालिक वो है उसने तो हमारी हिफाजत का वादा किया और वो हमारी हिफाजत करेगा तो हम ये हमारे साहब लोग के पास और हमें खुशी हुई कि साहब ने हमारी यानी जो हमने उनके सामने बात रखे उन्होंने हमारी बात भी सुनी और बाहर आके हमारे सब साथियों से मिलकर उन्होंने कह कि ये जो मुल्क के अंदर हो रहा है बुरा हो रहा उन्होंने भी उसकी जो है मजम्मत करे तो हम गुजारिश करते हैं मुल्क के जिम्मेदारों से और पूरे मुल्क के जो बड़े शासन तक और यहाँ तक के वजीर आजम तक ये मैसेज पहुँचाना चाहते हैं कि हमारे मुल्क की हिफाजत करें और ये जुल्म हो रही है इससे जो है जालिमों को रोकने की कोशिश करें वरना ये मुल्क आज अच्छा है कल ये तबाही के धाने के ऊपर जा रहा है तस्मीन शेख, जुगल किशोर जयसवाल विदर्भ न्यूज धारणी